सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए। But Indian culture is extremely, extremely ancient. 5,000 years ago. And Hidden Valley, that's like a thing you'll learn about in textbooks. You learn about it now. Accepted, yeah. But what most people don't realize was nobody knew it even existed. It was a lost civilization. And the language is completely independent. There's no connectivity to anything. Nobody can connect it to anything. Wow. We don't know what it was. There's some. As a matter of fact, my wife is Tamil. Gotcha. And that's been very helpful to us when we've been researching in southern India. We did a lot of diving in southern. My wife is a photographer and a diver as I am, and we did a lot of diving in southern India. So it was great to be able to talk. For her to be able to talk in their own language to Tamil fishermen and Tamil divers and see if... ये वीडियो है एक प्रो हिंदू साइंटिस्ट ग्रैम ब्रूस हैंकॉक और एक फेमस अमेरिकन यूट्यूबर एंड्रयू कैमरन की, जिसमें ग्रैम ब्रूस को दुनिया की सबसे प्राचीन और रहस्यमय सभ्यताओं के ऊपर अपने विचार रखने के लिए और इन पर गहन चर्चा करने के लिए इनवाइट किया गया था, जैसे कि मिस्र के पिरामिड किसने बनाए और अंटार्कटिका में छुपे हुए जंगलों के बारे में। लेकिन इस चर्चा में जब दुनिया की सबसे प्राचीनतम और रहस्यमय सभ्यता की बात आती है, तब डॉक्टर ग्रैम ब्रूस गीजा के पिरामिड और अंटार्कटिका को छोड़कर सीधा सनातन के प्राचीन और सर्वश्रेष्ठ इतिहास का बखान करने लग जाते हैं, यानी कि सनातन की एंशियंट सिविलाइजेशन के ऊपर बात करने लग जाते हैं, जिसमें ये एंशियंट हिंदू सिविलाइजेशन को माइथोलॉजी कहने वालों की बोलती बंद कर देते हैं। और इस चर्चा में बैठे इन चारों यूट्यूबर्स को ये गहराई से बताने लग जाते हैं कि सनातन ही दुनिया की सबसे रहस्यमयी और प्राचीनतम सभ्यता है। और अपनी इस बात को पूरी तरह से सच साबित करने के लिए डॉक्टर ग्रैम एक बहुत ही तगड़ा एग्जाम्पल देते हैं, भगवान शिव की हजारों सालों पुरानी पशुपति सील का। Is that there is a particular seal that has survived, a seal that would have been used to stamp an imprint onto cloth or something like that. It's called the Pasupati seal, and it shows a figure which is recognizable as the god Shiva, who's of course an important deity in Indian culture to this day and in the Vedas. And it shows that individual seated in a, yeah, there you are, that's the Pasupati seal. Well, what you'll see is that underneath it, the way his feet are organized is that his heels are pointed forwards. This is a really difficult yoga position, to sit like that and have your heels pointed forward. You've got to kind of almost disjoint your legs in order to do that, okay? And the problem with that is that it's an advanced yoga position. It's found in a seal that's 5,000 years old. We have to ask ourselves how many thousands of years before that was yoga being developed. Holy shit. You know, again, there's... Pasupati seal Pakistan mein maujood Sindhu Ghati Sabhyata ki sabse badi site Mohenjo-daro mein khoji gayi thi, jisko Mahayogi seal aur Proto-Shiva seal bhi kaha jata hai. जिसकी डेटिंग से पता चला था कि भगवान शिव की ये सील मिनिमम 5,000 साल पुरानी है। और डॉक्टर ग्रैम ब्रूस ने इन चारों यूट्यूबर्स को ये समझाने के लिए कि आज से ठीक 5,000 साल पहले भी सनातन सभ्यता कितनी ज्यादा एडवांस थी, इसके लिए इन्होंने इस सील में बैठे भगवान शिव की योग पोजीशन पर इनको ध्यान देने के लिए कहा और बताया कि जब आप भगवान शिव की इस योग पोजीशन पर गहराई से ध्यान दोगे तो तब आपको समझ में आएगा कि भगवान शिव की ये योग स्थिति कितनी ज्यादा कठिन और उन्नत है, क्योंकि भगवान शिव इस योग पोजीशन में अपने पैरों की एड़ियों को ऊपर की तरफ करके आराम से बैठे हैं, जो एक उन्नत और कठिन योग को दर्शाती है, जिसको मूल बंदासन भी कहा जाता है। और योग का ये आसन बहुत ही कम लोग कर पाते हैं। तो आप यहां से ये अंदाजा लगा सकते हैं कि उस समय सिंधु घाटी सभ्यता में भी योग कितना ज्यादा एडवांस था। You'll see is that underneath it, the way his feet are organized is that his heels are pointed forwards. This is a really difficult yoga position, to sit like that and have your heels pointed forward. You've got to kind of almost disjoint your legs in order to do that, okay? And the problem with that is that it's an advanced yoga position. It's found in a seal that's 5,000 years old. We have to ask ourselves how many thousands of years before that was yoga Holy being developed, shit. You know? और इसके बाद ये कहते हैं कि इन सब से ये पता चलता है कि भारतीय संस्कृति अत्यंत प्राचीन है, उतनी प्राचीन जितना मैं और आप सोच भी नहीं सकते हैं, क्योंकि ये आपको खुद से पूछना होगा कि जब एक सील 5,000 साल पुरानी हो सकती है तो तब उसमें
चित्रण की गई एडवांस्ड योग पोजीशन कितनी हजारों साल पुरानी होगी। और ग्रैम ब्रूस की ये बात सुनकर ये चारों यूट्यूबर्स हैरान रह जाते हैं। ऐसा लगता है कि शायद इनको ये एहसास तो 100% हो गया होगा कि अब्राहमिक फेथ से पहले सनातन ही पूरी दुनिया का एकमात्र सत्य था। लेकिन दोस्तों, डॉक्टर ग्रैम यहाँ पर ही नहीं रुके, इन्होंने प्राचीन भारतीय सभ्यता के उन शहरों की ओर भी इशारा किया जो समुद्र का जल स्तर बढ़ने के कारण आज पानी में डूब चुके हैं, जैसे दक्षिण भारत के शहर और उन्नत प्राचीन द्वारका सिटी। ग्रैम ने एक प्राउडली बताया कि साउथ इंडिया के सागर में बहुत बार वे अपनी भारतीय पत्नी के साथ डाइव कर चुके हैं, जहां उन्होंने भारत के पानी में डूबे हुए शहरों का मलबा भी देखा है जो अति प्राचीनतम है। A lot of diving in southern. My wife is a photographer and a diver as I am, and we did a lot of diving in southern India. So it was great to be able to talk, for her to be able to talk in their own language to Tamil fishermen and Tamil divers, and see if they'd seen any weird stuff underwater, which they certainly had, and they took us to diving on structures that are a fully formed city off the town of Mahabalipur. और दोस्तों, यहाँ पर इनके बारे में इंटरेस्टिंग बात ये है कि ग्रैम ब्रूस हैंकॉक ने दक्षिण भारत की एक हिंदू महिला से शादी की हुई है, जिनका नाम है सेंता फाया। सेंता फाया रॉयल जियोग्राफिकल सोसाइटी लंदन में एक प्राचीनतम शहरों की फेमस फोटोग्राफर है, जो साथ में ही सनातन का गहरा ज्ञान रखती हैं। इसलिए अपनी पत्नी से ही प्रेरित होके डॉक्टर ग्रैम ब्रूस हैंकॉक सनातन की एंशियंट सिविलाइजेशन में इतना इंटरेस्ट पैदा कर पाए हैं। लेकिन दोस्तों, केवल इतना ही नहीं, जब अंत में एंड्रयू कैमरन इनसे पूछता है कि क्या आप पुनर्जन्म पर विश्वास करते हैं, तब ग्रैम ब्रूस कहते हैं कि मैंने खुद से कभी इसको अनुभव नहीं किया, लेकिन पुनर्जन्म लॉट्स ऑफ सेंस बनाता है, यानी कि पुनर्जन्म की होने की संभावना काफी ज्यादा है। और इस बात को भी समझाने के लिए इन्होंने एग्जाम्पल दिया डॉक्टर इयान स्टीवनसन का, जो भारत में बहुत सारे बच्चों का पुनर्जन्म होने पर रिसर्च कर चुके हैं। इन्होंने बताया कि कैसे डॉक्टर स्टीवनसन ने ये पता लगाया कि भारत में कई बच्चे ऐसे थे जिनको अपने पिछले जन्म के नाम, गांव और कई ऐसी चीजें पता थी जो पुनर्जन्म को सच साबित करती है। और अपनी इस रिसर्च पर डॉक्टर स्टीवनसन ने एक बुक भी लिखी थी, जिनका नाम इन्होंने दिया था चिल्ड्रन हु रिमेम्बर प्रीवियस लाइव्स बाय इयान स्टीवनसन। एक्सपीरियंस विद इन this reality that we share it all, knowing that there's this version, it seems more precious. So it's enhanced it. Enhanced it. That's cool. I feel incredibly fortunate to have had this incarnation, to still be in this incarnation. Yeah. As a matter of fact, that's another thing which, you know, I can't prove, but I do think reincarnation makes a lot of sense. Why is that? Well, firstly because of Iain Stevenson's amazing study called Children Who Remember Past Lives. Iain Stevenson was a psychologist, and he was interested in reincarnation, and he went to India. Our culture discourages children from remembering past lives. In India, they don't. And he went to India and he interviewed children in India up to the age of seven. After the age of seven, it's all forgotten. Tends to be all forgotten. We get so absorbed in this life. But up to the age of seven, there are distinct past life memories. And this appears to be true of all children. It's just that some cultures allow those memories to be manifest and others don't. तो दोस्तों, यहाँ से आप ये समझ गए होंगे कि कैसे अकेले वैज्ञानिक ग्रैम ब्रूस ने पढ़ाया चार अंग्रेजों को सनातन का पाठ और बताया सनातन ही दुनिया का एकमात्र सत्य है। अगर आपको ये वीडियो इम्पोर्टेंट लगती है तो इसको अपने रिलेटिव्स के साथ शेयर कर देना, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।